हे फ्रेंड्स, बेबी सेंटर चैनल मॉम इन इंडिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं पूजा आपके सामने एक बार फिर से नई जानकारी के साथ। लेकिन फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको याद दिला दूं कि अगर आपके बच्चे 1 साल से कम उम्र के हैं तो उन्हें रोजाना विटामिन डी का डोज देना बिल्कुल भी ना भूलिए, और साथ ही 1 साल से कम उम्र के बच्चों को किन्हीं भी 3 महीनों में आयरन की डोज देना भी ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज मैं बात करूंगी कि जो नवजात शिशु होते हैं, जो 0 to 6 मंथ के बेबी होते हैं, उनको अगर सर्दी खांसी जुकाम हो जाए तो उनके लिए घरेलू इलाज क्या होता है, जिससे कि उनकी सर्दी खांसी जुकाम से बच्चे को तुरंत राहत मिल सके। सर्दी खांसी जुकाम जब बच्चे को हो जाता है तो बहुत ज्यादा बच्चा इरिटेट होता है, सो नहीं पाता है, इवन दूध भी नहीं पी पाता है, बहुत ज्यादा परेशान करता है, और इस वजह से मदर भी बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है अपने बच्चे को लेके। क्योंकि फ्रेंड्स, 0 to 6 मंथ का जो बेबी होता है वो सिर्फ मदर फीड पे होता है या फॉर्मूला फीड पे होता है, तो इसलिए हम बच्चे को कुछ एक्स्ट्रा चीजें नहीं खिला सकते हैं जिससे कि उनकी सर्दी खांसी जुकाम का इलाज हम कर सकें। इसका जो इलाज होता है वो एक्सटर्नल होता है, बच्चे की ऊपरी बॉडी पे किया जाता है। तो इसके लिए मैं आपको 2 घरेलू नुस्खे बताने वाली हूँ, जिसमें पहला है जायफल। दोस्तों, सर्दी खांसी जुकाम से बच्चे को राहत दिलाने के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद और बहुत ही जल्दी इफेक्ट करता है जायफल। अब जायफल को आपको बच्चे को देना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ कि आपको एक जायफल लेना है, और जैसे कि सिलबट्टा होता है तो आपको इस जायफल को हल्का सा गीला करके इसे सिलबट्टे में घिसते रहना है हाथ से, और जैसे ही इसको घिसेंगे आप तो इसका हल्का हल्का पेस्ट बनने लगेगा। तो जैसे चंदन को घिस के चंदन निकाला जाता है टीके के लिए, उसी तरीके से जायफल को भी आपको घिसना है, और इसमें से जो भी पेस्ट बनेगा वो आपको बच्चे के माथे में, बच्चे की छाती में, बच्चों के पैरों के तलवे में लगा लेना है। हाथ पैर के नाखूनों में से लगाइए, और बच्चे के तलवों में जब आप इसे लगाएंगे तो इसके बाद बच्चे को सॉक्स पहना दीजिए। तो इस तरीके से जब आप जायफल को बच्चे की एक्सटर्नल पार्ट पे इसको अप्लाई करते हैं तो इससे जो है बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम से बच्चे को बहुत ही जल्दी राहत मिलता है। इसको आप दिन में 2 बार करिए, सुबह के टाइम करिए और शाम को सोते समय बच्चे पे आप इसे अप्लाई करेंगे तो आप देखिएगा कि इसका बहुत ही जल्दी इफेक्ट आपको दिखने लगेगा। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना के रख सकती हैं, या फिर आप चाहें तो आप उसी समय जब आपको बच्चे को ये पेस्ट लगाना है उसी समय जायफल को घिस के बच्चे के लिए इसका पेस्ट तैयार करके बच्चे पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा उपाय दोस्तों मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि बच्चे को बहुत ज्यादा खांसी हो जाती है, और खांसी होने के बाद जो खरखर की आवाज आती है, उससे भी इस घरेलू उपाय जो मैं आपको बताने वाली हूँ इसमें बहुत ज्यादा फायदा होता है, और साथ ही जो है बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम में भी बहुत अच्छी रोकथाम इससे होती है। इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको एक प्याज ले लेना है, और प्याज को अच्छे से कद्दूकस कर लीजिए, और इसके बाद इसका रस निकाल लीजिए, और इस प्याज के रस को गर्म करिए, और उसके बाद इसे ठंडा होने दीजिए। इसके बाद इसे बच्चे के सीने पे आपको इसको मल देना है। जब बच्चा रात में सो रहा हो उस टाइम पे आप बच्चे के सीने में इसको लगाएंगे तो आप अगले दिन से ही नोटिस करेंगे कि बच्चे की खांसी जो है वो काफी ज्यादा थम जाती है इससे, और जो खांसी के साथ साथ खरखर की आवाज जैसे छोटे बच्चों में होती है वो होनी भी बंद हो जाती है। तो ये दोनों नुस्खे मैंने आपको बताए हैं जब छोटे बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो जाती है, तो उसके लिए आप ये दोनों के दोनों उपाय घर पर ही कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा, और फ्रेंड्स साथ ही डाउनलोड कर लीजिए सिमसिम ऐप। यहाँ पर मेरा अपना स्टोर है जहाँ पर मैं बेबी केयर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स रखती हूँ, और साथ ही विमेन पर्सनल हाइजीन से रिलेटेड प्रोडक्ट्स भी रखती हूँ, और इन प्रोडक्ट्स के बारे में डिटेल देती हूँ, जानकारी देती हूँ, रिव्यूज देती हूँ वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ पर आप शॉपिंग कर सकते हैं, वीडियो देखते देखते आप प्रोडक्ट के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। तो सिमसिम ऐप पर मेरे स्टोर का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट मेरे सिमसिम स्टोर पर अप्रोच कर सकते हैं। और साथ ही फ्रेंड्स, फर्स्ट टाइम लॉगिन करने पर और प्रोडक्ट परचेज करने पर आपको मिलता है 100 रुपीज का ऑफ। तो फ्रेंड्स जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए सिमसिम ऐप और करिए शॉपिंग एक नए अंदाज में। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो आपको पसंद आया तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और मेरे चैनल मॉम इन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन एंजॉय विद योर लव्ड वंस।